छिंदवाड़ा के वाई जंक्शन में देर रात ट्रक ड्राइवर ने एक बाइक सवार को उड़ाया, जिसमें 2 लोग सफर कर रहे थे। एक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। हम लोग पीछे से गाड़ी लेके आ रहे थे। पहले इसने सिल फाटा पे थोड़ा दबाया था एक को, बाइक वाले को, तो बच के ना कट मार के अंदर भागा। फिर भी ये ना कुछ नहीं समझा, उधर से वो यू टर्न के लिए ऐसे जा रहा था, तो मगर ये एकदम स्पीड में आ रहा था। उसने ब्रेक मारा ना तो उसकी गाड़ी थोड़ी सी ऐसी टेढ़ी हुई, मगर ये रुका नहीं कुछ भी। इसने थोड़ा सा उसका टायर को लगा और उन लोग ऐसे गिरे ना, तो उन लोग को साथ में लेते लेते 2 थे, दोनों को लेते हुए आया। एक को हम लोग ताबड़तोब लेके गए उस कालचेगर हॉस्पिटल लेके गए। उसका ये कंधा और ये पैर वैर सब टूट गया था, और एक को इधर ही छोड़ दिए क्योंकि 2 जन को नहीं थी। फिर उसको अंदर लेके गए, फिर वापस आए तो सब आए इधर जमा हुए। फिर उसको पब्लिक जमा करके इधर देखे तो उसको निकाले बाहर। फिर रिक्शा लेके गए तो एक रिक्शा वाले को बोले तो रिक्शा वाला भी निकल गया। फिर मैं गाड़ी लेके आने तक के दूसरी रिक्शा लेके आए, फिर उसको वापस लेके गए कालचेगर हॉस्पिटल के अंदर। दोनों ये वाली गाड़ी है भाई, ये देखो ये गाड़ी है, हाँ यही गाड़ी है। और ये पूरा खून भी, ये देखो इधर पूरा खून वीन सब है। उसकी टोपी, उसका जूता सब पीछे है। उधर से घसीटते हुए लेके इधर आया है, यहाँ तक के लाया, वहाँ से घसीटते हुए यहाँ तक के लेके आया उसने। हाँ बार वाई जंक्शन पे बाईपास के इंसिडेंट्स होते हैं, इसको जिम्मेदार ठहराएंगे आप इसको? जिम्मेदार क्या भाई, ये बड़ी गाड़ियों वाले इधर से जो आती है ना 30 से 35-40 की स्पीड में इधर से यू टर्न के लिए लोग इतना लेते हैं। बस अभी इसके जिम्मेदार तो कोई बोल नहीं सकते, मगर ये है कि इन लोग इतना स्पीड इधर आते हैं क्योंकि हम लोग भी इधर रिक्शा चलाते हैं ना। अभी पिछले कालचेगर हॉस्पिटल के पास ही 3 ब्रेकर बनना चाहिए, क्योंकि वो कालचेगर हॉस्पिटल कॉलेज भी है। उधर से लोग क्रॉसिंग करते हैं रोज के लिए, आवन जावन के लिए। और यहाँ पर क्या है, डिवाइडर भी खोला हुआ है, तो डिवाइडर खोलने के लिए गाड़ी पास होती है, आती जाती है, समझे। तो यहाँ पर 3 डिवाइडर होना चाहिए, मगर डिवाइडर कुछ भी नामो निशान नहीं है। और यहाँ पर भी कोई डिवाइडर नहीं है, पूरे यहाँ से वहाँ तक का डिवाइडर नहीं है, डायरेक्ट आगे जाके है डिवाइडर। और पहले भी सिल फाटा पे, और वो देखो वो साइड पूरा बस की एक पार्किंग लगी हुई है, वहाँ से देखो, हाँ उधर भी एक पार्किंग लगी हुई है बस की, वहाँ पर भी तो 2 जाने के लिए गाड़ियों को जगह नहीं है। वो भी देखो उधर भी पार्किंग है बस की, इतनी बड़ी, इतना छोटा रास्ता है। अरे अभी subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel.